हाल में एक लड़की परेशान थी क्योंकि उसका बच्चा गुम हो गया था। तभी एक लड़की आती है और उससे पूछती है क्या हुआ। औरत कुछ नहीं बोलती और उसकी हालत बिगड़ने लगती है। तभी बच्चा वहाँ आ जाता है। औरत उससे पूछने लगती है कहाँ चले गए थे, मैं कितनी परेशान थी। उसी समय अचानक लड़का बेहोश हो गया। तभी हाल में 4 लोग फोन पर बात करते हुए वहाँ आ रहे थे, लेकिन उन दोनों औरतों ने उन चारों को जरा सा भी महसूस नहीं होने दिया कि बच्चा बेहोश है। दोनों औरतें बच्चे को अस्पताल लेकर पहुंची। डॉक्टर अपने सभी उपकरणों से बच्चे की जांच करता है ताकि पता चल सके कि बच्चे को क्या हुआ है। डॉक्टर बताता है कि बच्चे को हल्की चक्कर आने की समस्या हुई थी, इसलिए उसकी ऐसी हालत हो गई। डॉक्टर तुरंत बच्चे को छुट्टी दे देता है और दोनों औरतें बच्चे को लेकर घर चली जाती हैं।